कि कविता के ज्ञानी बैठे हो तो शब्द शब्द को चुन लेना। कविता के ज्ञानी बैठे हो तो शब्द शब्द को चुन ले ना। रुद्रा का शौर्य बोल रहा है, ध्यान लगा के सुन ले ना। जब भारत माँ के आंचल पर कुछ काले बादल छाए थे, जब भारत माँ के आंचल पर कुछ काले बादल छाए थे, मौके पर घाट लगा करके गोरे झांसी तक आए थे। आकर के बोले रानी से, आकर के बोले रानी से, तुमको अब जाना ही हो का हर रोज पति की यादों में तुमको रुदन गाना हो का। राजा तो स्वर्ग सिधार गए ना, वारस है कोई झांसी का। जो बात हमारी ना माने उसको आदेश है फांसी का। जो बात हमारी मानोगी तो सुविधा भी दी जाएगी। जो बात हमारी मानोगी तो सुविधा भी दी जाएगी। जो कहीं और रह लोगी तो पेंशन भी दे दी जाएगी। बेहतर होगा बुंदेलखंड की सीमा के तुम पार रहो। बेहतर होगा बुंदेलखंड की सीमा के तुम पार रहो। पर छोड़ के झांसी नहीं गई, पर छोड़ के झांसी नहीं गई तो मरने को तैयार रहो। इतना सुनते ही रानी की आंखों के डोरे लाल, इतना सुनते ही रानी की आंखों के डोरे लाल हुए ना। मंडल में बिजली कड़की, तेवर इतने विकराल हुए चेहरे पे तेज तो इतना कि सूरज भी फीका पड़ जा। जिसकी ओर भी देख ले वो दर से धरती के अंदर गड़ जा। ऐसा लगता था कि मात पद्मनी जौहर को तैयार कर, अरे ऐसा था कि मात पद्मनी जौहर को तैयार खड़ी। फिर थोड़ा धीरज धर कर के रानी ने यह हुंकार भरी। फिर हाथ हटा तलवारों से और शब्दों की टंकार करी। बोली जाकर के कह देना गोरों से और गद्दारों से, बोली जाकर के कह देना गोरों से और गद्दारों से। जो ख्वाब देखते झांसी का उन सब किस्मत के मारो से। जब तक ही रानी जिंदा, जब तक ही रानी जिंदा है ये आग नहीं मिटने देगी। उस वीर शिवाजी महाराणा प्रताप का नाम नहीं घटने देगी। भारत की पावन बगिया का, भारत की पावन बगिया का एक फूल नहीं ले पाओगे। अरे झांसी तो छोड़ो, झांसी की धूल नहीं ले पाओगे। झांसी तो छोड़ो, झांसी की धूल नहीं ले पाओगे। सब बाहरी बगले भी सुन ले और आस्तीन के सांप सुने। सब बाहरी बगले भी सुन ले और आस्तीन के सांप सुने। वो ब्रिटिश हुकूमत भी सुन ले, वो डलहौजी का बाप सुने। ये भारत माँ की बेटी है, डर करके झुका नहीं करते। ये भारत माँ की बेटी है, डर करके झुका नहीं करती। कितने भी पत्थर आ जाए नदियां रुका नहीं करती। ये राम कृष्ण की भूमि है, सो प्यार से भी समझाती हूँ। जाओ मैं जान बख्शती हूँ, एक मौका भी दे देती हूँ। वरना अपना तो काम यही, वरना अपना तो काम यही। हम क्षण भी युद्धों से डरा नहीं करते। रणभूमि में धर लड़ जाते हैं, मरकर भी मरा नहीं करते। रणभूमि में धर लड़ जाते हैं, मरकर भी मरा नहीं करते। हम तलवारों में पले बढ़े, लोहरी में जौहर गाते हैं। हम तलवारों में पले बढ़े, लोहरी में जौहर गाते हैं। जब भी चाहे रणचंडी की शौर्य से प्यास बुझाते हैं। फिर भी तुमको समझाती हूँ अब और जहर मत उगलो तुम। फिर भी तुमको समझाती हूँ अब और जहर मत उगलो तुम। जितनी जल्दी हो सकता है झांसी से बाहर निकलो तुम। वरना तो कसम भवानी की, वरना तो कसम भवानी की फिर महाप्रलय आ जाएगी। युद्ध में तलवारें नाचेंगी, घनघोर घटा छा जाएगी। गोरे सत्ता की दस्तारें ठोकरों पर उछली जाएगी। अंग्रेजों के खून से झांसी की जमीन सींच दी जाएगी। जब भी चाहेंगे बढ़ करके हमला कर देंगे।
जब भी चाहेंगे बढ़ करके हमला कर देंगे, अंग्रेजों के दिल कांपेंगे, पानी से पतला कर देंगे, दिखलाएंगे तुमको केसरिया पानी कैसा होता है, दिखलाएंगे तुमको केसरिया पानी कैसा होता है, दिखलाएंगे तुमको बुंदेली पानी कैसा होता है। बिन सर के लड़ने वाला वो सेनानी कैसा होता है, दिखलाएंगे कैसे घोड़े हाथी के सर पर चढ़ते हैं, दिखलाएंगे कैसे सीने तोपों के आगे अड़ते हैं। आपको पता है बिन सर के लड़ने वाला वो सेनानी कौन थे? वो थे गोरा सिंह बादल। युद्ध में उनका सर कट गया था, फिर भी जो उनका धड़ था उस धड़ ने लड़ते लड़ते 2 सैनिकों को मार गिराया था। घोड़े हाथी के सर पर चढ़ते हैं। महाराणा प्रताप जी अपने घोड़े चेतक के आगे हाथी की सूंड लगाते थे, तो बड़े बड़े महारथी भी चेतक को देख के घबराते थे, और उसी चेतक ने हाथी के सर पे छलांग लगा के महाराणा प्रताप ने अपनी तलवार के एक ही वार से बहलोल खान के शरीर के 2 टुकड़े कर दिए थे। सीने तोपों के आगे अड़ते हैं। हमारे वीर राजगुरु सुखदेव और भगत सिंह जी में से ही एक थे उधम सिंह। अंग्रेजों ने उन्हें तोप के आगे बांध के उड़ा दिया था और उनके शरीर के चिथड़े उड़ गए थे। तभी बिन सर के लड़ने वाला वो सेनानी कैसा होता है, दिखलाएंगे कैसे घोड़े हाथी के सर पर चढ़ते हैं, दिखलाएंगे कैसे सीने तोपों के आगे अड़ते हैं, दिखलाएंगे झांसी की रानी कैसे बढ़ती है, मर्दों की छाती पर चढ़ के मर्दानी कैसे लड़ती है। अब राजा नहीं रहे तो ये मत समझो कि झांसी लावारिस है, अब राजा नहीं रहे तो ये मत समझो कि झांसी लावारिस है। भारत का हर बच्चा बच्चा ही इस गद्दी का वारिस है। ये धरती मेरी माँ है, मैं इस मिट्टी में मिल जाऊंगी, मर भी जाऊं तो क्या होगा, पुष्पित होकर खिल जाऊंगी। इस धरती के खातिर मैं अपना सब कुछ अर्पण कर दूंगी, इस धरती के खातिर मैं अपना सब कुछ अर्पण कर दूंगी, इसकी रक्षा में लड़ करके सांसों का तर्पण कर दूंगी। बुंदेलखंड की ये धरती शत्रुओं से अगवा ना होगी। ये रानी चाहे विधवा हो, ये रानी चाहे विधवा हो, पर झांसी विधवा ना होगी, पर झांसी विधवा ना होगी। आगे की 2 लाइनें मैं अपने जैसे बच्चों के लिए बोलना चाहता हूँ जो आगे चल के भारत का भविष्य है, कि जो बलिदानों पे लिखा गया अपने इतिहास को जानो तुम, कि जो बलिदानों पे लिखा गया अपने इतिहास को जानो तुम ही दुनिया के गौरव हो, अपनी ताकत पहचानो तुम, की जिस पर सदियां नाज करे, कि जिस पर सदियां नाच करे वो अद्भुत किरदार हो तुम। भारत माता के शेरों दुनिया के सरदार हो तुम, भारत माता के शेरों दुनिया के सरदार हो तुम। बहती नदिया की धार बनो, बहती नदिया की धार बनो, कुल की रक्षा में खार बनो, वीरों का तुम श्रृंगार बनो, मेहमानों का सत्कार बनो तुम, प्यार बनो, अंगार बनो, यलगार बनो, हुंकार बनो, टंकार बनो, फिर से परशुराम के फरसे की धार बनो, जो वक्ष फाड़ दे दुश्मन का, उस महाराणा की तलवार बनो। हे भीष्म पितामह कुछ बोलो, हे भीष्म पितामह कुछ बोलो, कुल वधू है तुम्हें पुकार रही। दुर्योधन जो व्यवहार किया ये तुम सबको क्या लगा सही, मेरा केश पकड़ के लाया है करता दुशासन दुर्व्यवहार। आर्याओं की सब माताओं ने क्या नहीं दिया है कोई संस्कार, मैंने तो दांव नहीं खेला चौसर की शाही क्रीड़ा में। जब नहीं दोष है कहीं मेरा तो क्यों मैं ऐसी पीड़ा में, ना संपत्ति मैं किसी राजा की जो हारे मुझको खेल जुआ। दादा तुम तो नीति प्रिय हो, फिर तू क्यों यूं लाचार हुई। जब गंगा सुत कुछ कह न सके कृष्ण ने राजा से पूछा, जब गंगा सुत कुछ कह न सके कृष्ण ने राजा से पूछा, दुर्योधन इतना दृश्य है तो सम्राट दंड है क्यों छूछा।
द्रौपदी ने बारी बारी से प्रश्नों का ढेर लगा डाला। धृतराष्ट्र, विदुर और द्रोणा के मानो मुंह पर हो ताला। आखिर में बरसी पांडव पर बोली, किस बूते पर हो मेरे पिया, कहो फटारो क्या सूझा, मुझको बाजी में लगा दिया। मछली की आंख वेदना था, वो करके ब्याह के लाए हो। अर्जुन, गांडीव कहाँ गुम है, क्यों ऐसे शीश झुकाए हो। जब मीन चक्षु संधान किया, तब हृदय मेरा हर्षाया था। मन ही मन में ऐलागित थी, मन चाहा वर जो पाया। था मां कुंती ने मुझे बांट दिया, बन गए पति पांचों भाई। दुर्दशा देख ऐसी मेरी, तुम सबको लाज नहीं आई। मैं समझी थी बड़भागन, रणवीरों की मैं सबला हूं, मगर अब ऐसा लगता मुझको डरपोकों की मैं अबला हूं। है गदा कहाँ गांडीव का, है गदा कहाँ गांडीव कहाँ, क्या संग लगी तलवारों को। सौ सौ धिक्कार तुम्हें मेरा, धिक्कार तेरे हथियारों को। अरे घुंघरू बांधो चूड़ी पहनो, अरे घुंघरू बांधो चूड़ी पहनो, गलियों में नाचो छम छम। छमनियों बेचारी ना मुझको समझो, नैहर से भाई बुलाए हम। हुआ पांचों का बलशीर तो क्या, हुआ पांचों का बलशीर तो क्या, मेरे कृष्ण अकेले काफी है। दुष्ट दंड आता ताई को कभी ना देते माफी है। जो पता चला मेरे वीरन को, जो पता चला मेरे वीरन को, वो दौड़े दौड़े आए। गे नंगे पाओ हिरणागति से मेरे वीर कन्हैया आए। गे ना भगनी मैं लाचारों की, मधुसूदन मेरा भाई है। लगता दुर्योधन दुशासन, तेरी मौत शीश पर आई है। होती है भ्रिकुटी वक्र, होती है भ्रिकुटी वक्र, जहां कोहराम वही मच जाता है। केशव हथियार उठा ले तो फिर काल भी ना बच पाता है। अरे केशव हथियार उठा ले तो फिर काल भी ना बच पाता है। ना बने निपुटी मां तेरी, ना बने निपुटी मां तेरी। कौरव सुतगढ़ कुछ गौर करो, अक्षय अक्षम्य अपराध किया तो सर मृत्यु का मोर्थ। इतना सुनकर जा दुर्योधन, इतना सुनकर जा दुर्योधन, दुशासन तेरे लगाओ ना। निर्वस्त्र करो पांचाली को, जंघा पर मेरी बैठाओ ना। अग्रज की आज्ञा पा करके, अग्रज की आज्ञा पा करके दुशासन पट को राह खींच। द्रौपदी अधीर हुई मन में, हाथों से साड़ी को रही भींच। जब कुछ ना सूझा तब तेर भरी, जब कुछ ना सूझा तब तेर भरी, बोली सुनिए मेरे गिरधारी, अब कोई नहीं अतिरिक्त तेरे। प्रभु लाज रखो है लाचारी, कान्हा की शान निराली है। कान्हा की शान निराली है, वो दौड़े दौड़े आते हैं। जब कोई आठ पुकार करे, निर्बल का बल बन जाते है। था चक्र सुदर्शन चला दिया, जब गजनी तेरे लगाई थी। एक सैन्य नाई के खातिर बस अपनी ठकुरी बिसराई थी। दो मुट्ठी तंदुल के बदले दो लोग सुदामा पाया था। दो मुट्ठी तंदुल मतलब दो मुट्ठी चावल जब सुदामा जी ने श्री कृष्ण जी को दिए थे, तो भगवान श्री कृष्ण जी ने सिर्फ दो मुट्ठी चावल के बदले सुदामा जी को दो लोकों का स्वामी बना दिया था। तभी दो मुट्ठी तंदुल के बदले दो लोक सुदामा पाया था। एक बार पुरंदन के कारण उंगली पर अचल उठाया था। अब की द्रौपदी की बारी थी, अब की द्रौपदी की बारी थी। रो रो के कृष्ण पुकारी थी, हो गए रास्ते बंद सभी, अब अंतिम रहा मुरारी। थी हुए कृष्ण कृपालु कृष्णा पर, हुए कृष्ण कृपालु कृष्णा पर। माधव जो करुण पुकार सुनी, जहां देखो साड़ी ही साड़ी, धरती अंबर तक चीर। बुनी अनवरत खींचता रहा चीर पर, छोर दूसरा पाना सका। हो गया चूर थक्कर, लेकिन साड़ी की था न लगा सका। था बहुत अचंभित दुशासन, था बहुत अचंभित दुशासन, ये नारी है या साड़ी है। द्रौपदी में हार मास भी है कि सारी नारी साड़ी है।
मूर्छित होकर गिरा दुशासन, मूर्छित होकर गिरा दुशासन, निर्वस्त्र द्रौपदी करना सका 10 सहस्त्र हस्त का बलशाली, शर्मिंदा था बस मर न सका। कभी याज्ञ सैनी ने नटवर को साड़ी का टुकड़ा बांधा था, कभी याज्ञ सैनी ने नटवर को साड़ी का टुकड़ा बांधा था, बदले में आज मुरारी ने साड़ी में साड़ी नांधा था। श्री कृष्ण भाव के भूखे हैं, भक्तों की श्रद्धा प्यारी है, ऋण चुकता करते ब्याज सहित, माधव की लीला न्यारी है।